सारा माल लोड हो गया। गाड़ी इधर देख। वो मेरा वाला गाड़ी तो आरामी माल गया था। दो रसूल सारा माल शेल्टर हाउस जा रहा अपना घेर बना, हमारी घेर है तेरी वजह वैसे भी बोल रहा था। अरे पीछे थोड़ी कर रहे हैं, इसको ऐसे ही जाने दे। भाई रोज कपड़े मार रहे हैं इसको, मार कोई परवाह नहीं, हम तो हम 3 लाख ना तीनों को एक साथ बांध दिया। पहले हम दो लेके आ रहे थे, ये रास्ते में बना रहे हैं। ये यूसुफ गोल्ड मंडी है। ये साल का 12 महीने का माल इधर मिलता है। कट्टू मुट्टू मंगल बुध इधर धक्का लगता है। ये दूसरा माल लेने के लिए जा रहे हैं सारे। यहाँ पे शौक का माल भी अच्छा मिल जाता है, खूबसूरत माल मिलता है। अभी तो ये शेल्टर हाउस का सारा माल जा रहा है। सब शेल्टर हाउस का माल जा रहा है।